पास। इधर हाँ ना करो। हाँ क्या टाइम क्या हुआ? टाइम क्या हुआ? इसका मतलब 3-4 बजे हम वापस। छोड़ो मारा, वो मुझे भी जानता है, पर दबा करो वैसे उसके पास बैठेंगे फिर टाइम लग जाए। वीडियो में ना है ना, मर जाए तो फेंक ये गंदम तो नहीं है, मकई है। हाँ तो हमारे पास किसी ने काश्त ही नहीं की ना, उधर तो किसी ने काश्त ही नहीं की है। काश्त करते तो तब अच्छा क्या कह रहे थे? उधर से लेके आए थे इधर ना उसको बुकिंग पे। अच्छा कोई बात होगी ना, वैसे तो नहीं।